अरसलान बिरयानी। अरसलान किंग ऑफ बिरयानी। आइए सीधे बढ़ते हैं खबरों की ओर। आज आसनसोल बाजार में बॉम्बे होटल के समीप फुटपाथ के दुकानों में आग लग गई, जिससे आसनसोल बाजार में अफरा तफरी मच गई। स्थानीय दुकानदारों ने बताया कि अचानक शॉर्ट सर्किट होने से बिजली के तारों से चिंगारी गिरी और दुकानों में आग लग गई, लेकिन स्थानीय दुकानदारों की तत्परता से आग पर काबू पाया गया। ज्ञात हो कि बीते 26 जून को भी आसनसोल बाजार के फुटपाथ के दुकान पर आग लग गई थी। अपने 18वीं जन्मदिन को यादगार बनाया अपूर्व माझी ने। पहली बार आसनसोल जिला अस्पताल में अपनी मां अर्पिता माझी के साथ रक्तदान करके आकर्षण का केंद्र बने अपूर्व। अपूर्व के जन्मदिन पे केक भी काटा गया। इस मौके पर डॉक्टर संजीव चटर्जी, जॉयदीप मुखर्जी, असीम सरकार, तुंका भट्टाचार्य, बिलाल खान खास तौर से मौजूद थे। सामाजिक संस्था आसनसोल ब्रदरहुड वेलफेयर सोसाइटी की ओर से लॉकडाउन को देखते हुए जरूरतमंद लोगों के दरमियान अन्नपूर्णा प्रोजेक्ट के तहत खाना खिलाया गया। सैकड़ों लोगों को आसनसोल चेईडांगा में कल रात खाना खिलाया गया। इस दौरान कौशिक मजुमदार, परोमिता मजुमदार, मिलन चक्रवर्ती, तुहिन मजुमदार, अमिताभ घोष, प्रशांतो चक्रवर्ती मुख्य रूप से उपस्थित थे। वक्त तो चला है एक छोटे से ब्रेक का। বিরিয়ানি নাম আসলেই মুখে জল এসে যায়, আর শিল্পাঞ্চলে বেস্ট বিরিয়ানি মানে আরসালান, কিং অফ বিরিয়ানি, মোর ইয়াম্মি এন্ড মোর হাইজেনিক বিরিয়ানি, আরসালানের বিরিয়ানি। আজকে ফ্যামিলির সাথে আসুন আর আরসালানের বিরিয়ানি উপভোগ করুন। আমাদের এখানে নানা রকমের বিরিয়ানির ভ্যারাইটি পাওয়া যায়, তাছাড়া রয়েছে চিকেন, মাটন আর ভেজের অনেক আইটেম। তাহলে আজকেই আসুন আরসালান, দ্য কিং অফ বিরিয়ানি, বস্তিম বাজার, আসানসোল। হামজা কালেকশন। शादी ब्याह और ईद जैसे खास मौके को और भी शानदार बनाने के लिए हमजा कलेक्शन लेकर आया है ढेरों स्टाइल और डिजाइन के लेडीज ड्रेसेस, जैसे सलवार सूट, गरारा, लहंगा, घाघरा, क्रॉप टॉप, वो भी होलसेल प्राइस पर। तो इसे कहीं और क्यों जाना, हमजा कलेक्शन ही आना। हमारा पता है रेल पार, कुरैसी मोहल्ला, नियर ऑटो स्टैंड। बैठक की गई, जिसमें कुल्टी विधानसभा ब्लॉक का गठन किया गया। जिला सभापति केशव बनर्जी ने हमारे संवाददाता से कहा कि ममता बनर्जी लोगों के आशीर्वाद से तीसरी बार मुख्यमंत्री बनी और आगामी 2024 के चुनाव में उन्हें प्रधानमंत्री बनाना है। काफी संख्या में प्रगतिशील हॉकर्स यूनियन के सदस्य इस दौरान उपस्थित थे। আমি প্রথমে আমাদের আইপিটিসির যে হকার যে প্রেসিডেন্ট, আমি কেশব দাকে প্রথমে সাধুবাদ জানাবো, নমস্কার জানাবো। ওনার সান্নিধ্যে আমি আসতে পেরেছি রুদ্রবাবার মাধ্যমে। রুদ্র খুব ভালো ছেলে এবং মঞ্চে যারা বসে আছেন আমাদের মথুরা ও চারটে ডিস্ট্রিক্টেরই, ও মথুরা আমাদের মহিলার ভাই, ও আমার ওয়ার্ডে থাকে, খুব ভালো ছেলে এবং মথুরা সম্প্রদায়টাও ডিপলি করে। এবং আমাদের মাহাতুলা উনিও, আমি এখানে এসে শুনলাম আপনি খুব ভালো একজন নেতা। আমরা যে জায়গায় থাকি, আমরা টেবিলের এই পারেই দাঁড়িয়ে আছি, কিন্তু এটা শুধু আপনাদের আশীর্বাদ। আপনাদের আশীর্বাদ না থাকলে আমরা নেতা হতে পারি না। তাই আপনারা শক্ত থাকুন, আর আমরা যে জায়গায় যে পোস্টে আজকে যে কথা শোনার জন্য এখানে এসেছি সেটা হলো আমাদের ফোকাস। ফোকাস এমনই একটা ইউনিয়ন যাদের মাথার কোনো ছায়া বা ছাতা নেই, সেই ছাতাটা আপনারাই তৈরি করবেন এবং সঙ্গে আমাকে কষে কাছে হাত ছোট করবেন। ছাতা মানে এই প্রকাশ দ্বারা যাদের তো দোকান আছে তাদের তো বড় বড় শোরুম, বড় বড় কাস্টমার, কিন্তু হকাসদের মতো ভাবার মতো কারো সময় নেই। সে ভাবার সময় এসছে একমাত্র আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর আশীর্বাদে, আমাদের কেশবদার আশীর্বাদ। তাই সেই জায়গায় আপনারা ওই গরিব অংশে ওই গরিব ফকাসদের পাশে দাঁড়াবেন, এক এক
একজন আমি মনে করি এখানে যারা বসে আছেন আপনারাই এক একজন এক একটা লিডার, এক একটা বাজার কমিটি আপনারাই করবেন। এবং তাদের মনের কথা তাদের হয়তো দেখবেন, যারা টোটো চালায় বা যারা অটো রিক্সা তারা চালায়, তারা বলবে দিদি দেখবেন বা দাদা আমার লোগোটা নেই বা আজকে আমার ইনকাম হয়নি, আমার স্ট্যান্ডে আমাকে দাঁড়াতে দিচ্ছে না, এরা যেহেতু সরকার অনুমোদিত আমরা যেহেতু অনুমোদনটা পাইনি, তাই বলে তারা তো সাধারণ তিন নম্বর বাচ্চা হতে পারবে না, তারা তাদের জন্য আমরাই, তাদের জন্য আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, তাদের জন্য এই গরিব অংশের গরিবের কথা শোনার মতো একমাত্র আপনারাই একমাত্র সিঁড়ির দাঁড়া হয়ে দাঁড়াবেন। এবং আপনাদের যখনই যে প্রোগ্রামে কেশবদার মাধ্যমে আমি জানতে পারবো, আমার উত্তর আছে উত্তর মাধ্যমে জানতে পারবো, আমরা সেই প্রোগ্রামে অবশ্যই আসবো। এবং এই গরিবের পাশে থাকার জন্য আসবে অনেকে, অনেক আমাদের আছে যারা বড় বড়, অনেক বাধা আসবে, সেই বাধাগুলো শুনবেন না, বাধা তো দল করতে গেলে বাধা আসবে, ঘরের ভিতর পত্রিকা হবে, কিন্তু সেগুলো শুনবেন না। আমাদের এমনই একটা আমরা কাজের সঙ্গে যুক্ত যে কাজটা গরিবের কথা বলে, মানুষের মনের কথা বলে, মানুষের ব্যথার কথা বলে, দুঃখের কথা বলে। তার মেয়েটা দাদা আজ কা যে প্রোগ্রাম হুয়া ইসমে किस तरीके से लोगों का क्या ये रहेगा, उत्थान रहेगा, लोगों का क्या स्टेट, किस तरीके से वो लोगों का काम को आगे बढ़ाना है, सो क्या किस तरीके का ये प्लान किए हैं आप लोगों ने? सुनिए, हम लोग तृणमूल दल करता है ममता बनर्जी, हम लोग का जो उन्नयन पश्चिम बांग्ला में दिया है, आज आप लोग का सबको बधाई हो कि तीसरा बार ममता बनर्जी राज्य में आया है। कुछ दिन पहले जो माहौल था, रे रे करके बीजेपी जो कर रहा था, शायद लग रहा था वो लोग सोच रहा था कि बीजेपी आ जाएगी, लेकिन ममता बंदोपाध्याय इतना उन्नयन किया है, एक एक करके आप उन्नयन को पकड़िए, शिक्षा श्री कोटिश्री कन्याश्री युवश्री साक्षराती एक एक करके प्रकल्प सब दिया है, टोटल 54 प्रकल्प यहाँ पर हम दिया है ममता बनर्जी, आदमी का घर घर पहुँचा, 64 प्रकल्प घर घर में, घर घर में प्रकल्प पहुँच गया है। आज देखिए दुआरे रेशम चला गया, दुआरे सरकार चला गया, एक एक करके जा रहा, तो ममता बनर्जी का आदर्श को, ममता बनर्जी के उन्नयन को और सामने आगे बढ़ाने के लिए प्रगतिशील हकार्स यूनियन आया है, जहाँ पर आदमी का मैंने कोई डिस्टर्ब हो, जहाँ पर वो लोग हम लोग का प्रगतिशील हकार्स यूनियन वहीं पर आगे जाके हमको सॉल्व करेगा। अनिल होकर सिग्नल का उल्टी विधानसभा में हम लोग ब्लॉक बनाया है, ये ब्लॉक में जिसको जिसको दायित्व दिया है, दायित्व दिया वो लोग कैसे काम करेगा। सबसे बड़े बात है दीदी का उन्नयन, दीदी का एक जो रूपरेखा हम लोग को फिर हम लोग को यहाँ पर लाना है, आदमी को घर घर पहुँचाना है, दीदी कैसे उन्नयन कर रहा, दीदी एक एक करके काम हम लोग चाहता है 2024 में। आज देखिए सबसे बड़ा हम लोग का अहंकार का बात है, शायद हम लोग का शहीद दिवस है 21 जुलाई, आप लोग का शायद पता है कि भारतवर्ष में सब राज्यों में 21 जुलाई पालन करने जा रहा है, शायद आप लोग का पता है, चारों तरफ दीदी का उन्नयन एक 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 करके सब राज्यों में दीदी को मांग रहा, हम लोग चाहता है 2024 में ऐसे सरकार जो सरकार आपको एक मैंने पेट्रोल का 100 रुपया कर दिया, आज डीजल का देखिए क्या रेट बढ़ा दिया, गैस का 1000 रुपया कर दिया, इस सरकार को हमको नहीं चाहिए, दिल्ली में हम लोग दीदी को 24 में दीदी को सरकार बनाएगा, हम लोग ममता बनर्जी का माँ माटी मानुष जिंदाबाद, तृणमूल कांग्रेस जिंदाबाद, INTTC जिंदाबाद, प्रगतिशील हकर सिंह ने जिंदाबाद। आज जामुड़िया बुनियादी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की ओर से विधायक सम्मान कार्यक्रम आयोजित किया गया, जहां सेंट्रल गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी सिख वेलफेयर सोसाइटी के द्वारा संचालित गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटियों ने हिस्सा लिया। कार्यक्रम में जामुड़िया विधायक हरेराम सिंह को पुनियाटी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी द्वारा सम्मानित किया गया, साथ ही सेंट्रल गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी सिख वेलफेयर सोसाइटी के पदाधिकारी एवं सदस्यों को भी सम्मानित किया गया। इतना ही, अपने आसपास की ताजा खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद। अगर आप नॉन वेज खाने के शौकीन हैं तो चले आइए कोलकाता रॉयल फैमिली रेस्टोरेंट, और अगर वेज खाने के शौकीन हो तो फिर
अरे कोलकाता रॉयल फैमिली रेस्टोरेंट और कहाँ, क्योंकि नॉन वेज हो या वेज, स्वादिष्ट खाने का एक ही ठिकाना कोलकाता रॉयल फैमिली रेस्टोरेंट। यहाँ आपको नॉन वेज डिशेज में चिकन बिरयानी, मटन बिरयानी, चिकन तंदूरी, चिकन कबाब, चाइनीज चिकन क्रिस्पी, चिकन मंचूरियन जैसे टेस्टी डिशेज मिल जाएंगे। और वेज की तो क्या बात है, पनीर हांडी, पनीर टिक्का, पनीर बटर मसाला, पनीर दो प्याजा, वेज हांडी, वेज कीमा मसाला और भी बहुत कुछ। तो भूल ना जाना, आज ही कोलकाता रॉयल फैमिली रेस्टोरेंट आना, गोराई रोड नियर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, कॉन्टैक्ट नंबर 8824875790। आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं। हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर। एक बात सभी याद रखें, कचरा जहां तहां ना फेंके। कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है। स्वयं जागरूक हो, औरों को भी जागरूक करें। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें। सुंदर परिवेश गढ़े, स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है। क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल।